So we'll be starting with our agenda. So let's start. What about our company? As most of you are aware about our Catch Center Group, Catch Center is about 32 years old experience and Asia's largest and Asia's first company to start the cat training. So till now, we have got more than 1,000 plus outlets across 29 countries. All the courses what we are offering is all industrial related curriculum. So all the modules, all the trainings which we are doing is completely industrial oriented. We give you the latest study material which is inclined with the industry requirement. Also, you will be getting the internationally recognized certification for all the trainings. Catch Center not only teaches you software, we teaches you basically the concepts so that you develop the skill of practically using that particular software from the day one when you join the industry. We have got a very good placement assistance through Skillies, through which we can assist you for the placement part also. Technical assistance we provide you lifelong. It is just not a very short-term association, it's a very long-term association. After completing the training with us, whenever you have any kind of doubt, whenever you have any kind of problem, you can always get back to us for any kind of technical assistance. So as we discussed, Catch Center is about, we have got diversified centers. We have got Synergy, Dream Zone, Livewire, C-Cube, Industrial Design Centers, Skillies, Catch Center One Channel. So these are all our parent and the child companies which is inclined with the Catch Center Group. So now coming to our topic, most of you are the civil engineers, right? Either you are from first year, second year, third year or final year students are there. So we have got from first year till the final year. So since you are doing or since you are pursuing in engineering in civil, so definitely you have to have a kind of knowledge or you should know where exactly you would be after. So start preparing, start finalizing your goal from the very beginning so that it will be helping you in achieving your goal or achieving your dream company. So you have to first check whether you are job ready after completing your engineering, specifically the third year and the final year students. It is very, very important for them. You should know your skills and don't always trust on the others' interests. So never look on the others' interests. Just find out from yourself only what are your skills and look for the companies who hires you with that kind of skills. Isn't it? Then only you can be able to design your career path. What is the skill gap which industry is demanding and what you have. So you have to compare the available versus expected skills. Just polish your as like an employer wants, or you have to work little more, you have to do little more effort in developing those types of skills. Look for the opportunities whenever you have the time. You have got now the very good opportunities. We have got very good portals through which you can find out the type of opportunities which are available for you all this particular industry. So what type of project should project you, because you are already doing lot of internship projects. So try to do the projects which is definitely going to project you, because that is the kind of portfolio which you have to develop, which will be helping you from the day one when you go for your placement, when you go for your job interviews. So you have to be very good in character and communication, which is just a soft skill which everybody looks for, because communication plays a key role for any kind of job role. And definitely you have to create a leader within yourself. So now I'm just coming to the workflow. Most of you might be knowing the workflow for the civil engineering, right from the conceptual design, that is for any particular project, then we go for the drafting, building information modeling, which is going to have all the aspects about your architectural design, about your takeoff, about your estimate, about your presentation. Then definitely you have to go for the structural design, whether your project which you are doing is practically possible or it has the strength so that it is practically possible to construct it. Then we have to go for surveying, right? Then documenting all your work, then coming to the project management. Then we have to start with our meetings and we have to start our project. So this is the kind of roadmap what every industry or what
about purely the civil industry is difficult for me. Because after completing your engineering, when you go into the industry, any kind of industry, you are going to work on the project. So this is what is the complete workflow model what we have to follow. Most of you might be knowing it, but I have simply for the first year student, I have given you the things because they are very new to the civil engineering aspect and they are in a very learning growth zone actually. So now what industry is demanding from civil engineers? Then only gain those skills, because once an analyst you know what industry is demanding, then only you can gain this those skills which is going to give you very good confidence in your workplace when you are going to work into the industry. So these are all the areas where you would be joining, where you would be working after completing your engineering. Maybe a very good structural design engineer, building design expert, transportation engineer, or you can work into the construction management. So the areas. Kindly, those who are newly joining, just mute your phone, microphones. We will be taking the questions later on. And these are certain skill sets for the architectural aspect. Definitely, Revit, 3ds Max, SketchUp. These are the skills which are most famous, most popular in the industries. For structural analysis, CAD Pro, ETABS, Pro Steel, these are the required skills. Transportation design, we have got MX Road, Civil 3D, which will go for the transportation corridor designing, everything we can do with the help of these softwares. And construction management, the most famous, the most powerful softwares are the Primavera and MS Project. That we would be seeing in more detail in our later on. Now coming to the our agenda, our topic, construction project management, because we are in the industry, which we are going to do is definitely sector. So the project which we are going to work is not mostly construction. So what actually construction project management is, it is nothing but the integration of various component parts of the architectural engineering construction cycle into one continuous, ongoing, well-managed and harmonious progression. As we have just seen in our previous slide, when we are talking about the project management or the mostly the construction type of project, definitely it takes care of the all aspects of your engineering, right from the architectural, engineering, construction, everything into it. Now, what are the types of construction project what we are going to do? So these are some of the construction projects, these are some of the examples, residential homes, or you can go for the renovation of your houses, have heavy industrial construction projects, commercial and institutional construction. Already you might have seen in your college campus itself, a lot of construction is going on, new buildings are being constructed or are under the way. So most of you have the ideas and engineering construction, isn't it? So these are the types of project or the types of construction projects you are going to work after completing. So now coming to the triple constraints of project management. We are talking about the project. So definitely every project or the project success is measured with the help of three factors, that is the scope, cost and time. When we talk about the project, so means every project has got certain features, certain functionality or the type of work which we have to complete, that is known as the scope of your work. Cost means definitely when we are taking up, when we are doing the project activities, it involves the nothing is free. We are deploying certain resources, we are deploying certain materials, so for that we need to have budget. Then coming to the schedule or time, because every activity will take certain time to get completed. So when we talk about the project success, so we measure the success of the project in term of cost, time and scope. Milestones, all these three deadlines are met out, we can say we are successful in our project completion. So that is what, if you have only completed project on time, like say we have a project which was supposed to be completed in 2 years and budget was say 50 crore, so we spent 50 crore but our project took more than 2 years. We cannot say that we are successful. So
we are successful only once all these three constraints are met out. Means we have completed our complete scope in the within the stipulated time and within the defined budget. तभी हम बोलेंगे हमारा प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीट हुआ है. ये तीन पैरामीटर्स होते हैं किसी भी प्रोजेक्ट की सक्सेस को मेजर करने के लिए. नाउ कमिंग टू नेक्स्ट थिंग, व्हाट प्रोजेक्ट एंड व्हाट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इज. क्योंकि प्रोजेक्ट में जो हम लोग बात कर रहे हैं, प्रोजेक्ट तो हम लोग बहुत पहले से करते आ रहे हैं, isn't it? We have seen such a huge monuments from a very long time, Taj Mahal, Great Wall of China, you know, all these types of beautiful temples, monuments, what we have in our cities or even villages. So isn't it? We are doing projects this long time. So why this project management has become a buzzword nowadays? Because see, earlier when these projects were being done, there was no kind of project management techniques were involved in that. Why? Because see, they were the kings. They were big people. Nobody was there to question them. Nobody was there to ask any kind of question ki paisa kahan se aa raha hai, kaise aap project kar rahe ho. So nobody was there to question those people. So that is why there were no project management techniques involved at that time, because they were free to use any kind of budget. कुछ भी उनके पास limitations नहीं होता था, कोई उनसे questions करने के लिए नहीं होता था. तो उस time पे they were doing the things like that only. But nowadays we know that we are not having that kind of luxury. So project management is most important nowadays, because project management is the knowledge that works in coordination with completion of project. Project management trains an individual on all aspect which is related for project completion. Project को successfully complete करने के लिए हमको जो जो aspects, जो जो चीजों की जरूरत होती है project management training से, वो सारी चीजें हम लेकर के अपने project के completion को ensure कर सकते हैं. तो basis जो हम बात करते हैं project management पे, जो हमारे process groups होते हैं, every project has to follow a life cycle. So project management life cycle की जब हम बात करते हैं, so first thing is always the initiation phase. Initiation phase is the phase or the conception where the project concept arises, ki why we are initiating this project, hamara purpose kya hai, hamara justification kya hai, hum kyun ye project karna cha rahe hain. Jaise abhi agar hum example le, kyunki project can be any type of project, construction project bhi ho sakte hai, research ke projects bhi ho sakte hai, aapke jo mechanical aapke manufacturing ke projects ho sakte hai, electrical ke projects ho sakte hai, IT software development ke ho sakte hai, project can be anything. So यहाँ पे जैसे अभी हम बात करें COVID-19 के फेज में, सो वी हैव ऑलरेडी इनिशिएटेड अ न्यू प्रोजेक्ट. व्हाट इज दैट प्रोजेक्ट? इट इज द नथिंग बट द वैक्सीनेशन. तो इट डेवलपिंग अ न्यू वैक्सीनेशन फॉर COVID-19. सो दिस प्रोजेक्ट हैज बीन इनिशिएटेड बिकॉज़ द नीड इज देयर. अभी इट्स अ वेरी हाई टाइम, और यू कैन से बहुत ही प्रायोरिटी का प्रोजेक्ट हमारे लिए ये भी. इस टाइम पे बहुत सारे जो कंट्रीज में, वो लोग सभी कंट्रीज इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, राइट? सो इनिशिएशन फेज इज द फेज वेयर वी हैव got the need, where we have got the justification why we are going to, what we are going to do, and what is our objective, what we are going to get an outcome after this particular project. So that is the initiation phase, right? Then coming to the next phase, which is the planning. So planning phase is nothing but we need to define our scope. Aapko jo bhi project hai, us project mein hame क्या करना है, क्या एक्टिविटीज करनी है, हमारे प्रोजेक्ट का बजट क्या होगा, हमारे प्रोजेक्ट में रिसोर्सेस क्या होंगे, हमारे प्रोजेक्ट में जो हम लोग टेक्निक्स पे काम करते हैं, क्रिटिकल पाथ क्या होगा, वो सारी चीजें हमारी प्लानिंग फेज में आएंगी. वेयर वी नीड टू हैव अ डिटेल्ड प्लान, बिकॉज किसी भी प्रोजेक्ट को करने के लिए, किसी भी वर्क को करने के लिए प्लानिंग इज अटमोस्ट इम्पॉर्टेंट. यू हैव टू डू प्लानिंग इन सच अ वे, बिकॉज इट इज गोइंग टू हेल्प यू इन सक्सेसफुली कंप्लीटिंग योर वर्क. आपको आपके प्रोजेक्ट का स्कोप, आपके प्रोजेक्ट का बजट, आपके प्रोजेक्ट की प्रोक्योरमेंट, हमें क्या क्या मटेरियल खरीदना है, कब खरीदना है, कैसे खरीदना है, इसमें क्या क्या रिस्क इन्वॉल्व हो सकती है प्रोजेक्ट पे, क्या हमारा कम्युनिकेशन मैनेजमेंट के लिए आपको किस तरह से रिपोर्टिंग किसको जानी है, क्या इन्फॉर्मेशन किसको सर्कुलेट करना है, देन हमारे प्रोजेक्ट की क्वालिटी हम किस तरह से इंश्योर करेंगे. सो वी हैव टू वर्क ऑन वेरियस एस्पेक्ट इन प्लानिंग फेज. So once you have done the planning, then comes your launching or the execution of project. So where we just update our day-to-day task, what we have done so far, how many resources have worked, kitna material hamara lag chuka hai. So all those type of tracking, all those type of reports
all those type of status we update during execution. So what you have planned, you are actually working on the plan. So execution is nothing but working the plan, right? Then you have to control, then you have to monitor your project activities, because what you have done in planning has to be measured. Because in planning we thought that we would be completing our this much of work till this date. Hamara plan tha ki hum 10 din mein itna kaam kar lenge, but actually what we have done, that is what you are going to review, you are going to track, you are going to monitor ki whether we are as per schedule or we are behind schedule. Hamara aaj tak ka jo budget allocation tha, that was this much, whether we have spent accordingly or we are spending more than our budget. That kind of monitoring we have to do in monitoring and control phase. And also we would be forecasting, because अभी अगर आप ये एग्जाम्पल लें, मोस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट्स आर ऑन सस्पेंशन स्टेज. अभी जितने भी प्रोजेक्ट हमारे हैं सब बिकॉज ऑफ दिस कोविड-19 अभी 2 महीने से रुके हुए हैं. तो अभी हम लोगों को मॉनिटरिंग में हम लोग यही चेक करेंगे कि आपका जितना काम हो चुका था, अब हमारा जो ये गैप हुआ है 2 मंथ्स का, इसको आपको जो भी हमारे आगे के शेड्यूल है वो कितना लेट हो जाएगा और हमारा बजट अब कितना और बढ़ जाएगा, एंड हाउ वी कैन कंट्रोल दैट बजट एंड शेड्यूल लैग. So for that we have to take decisions. But वो decisions लेने के पहले हमारे पास data, हमारे पास reports, सब चीजें होनी चाहिए. Ma'am, what happened? Any problem? Hello, are you able to see my screen? Yes, we are able to see the phases of project management. Yeah, okay. So I thought because some message was coming that somebody has logged out, I thought that some disconnection is there from my end. Okay. So in monitoring, basically we have to check our plan versus actual as well as the forecasting, because until and unless you have been provided with the complete data, complete figures about your project progress, about the delay, about the cost overspending, aap tabhi decisions le sakte hain ki humko ab hamara naya action plan kya hoga. Abhi jaise hamara 2 months ka delay hai, maybe ab jo next hamare planning hogi aage ke project ke liye ki we have to work with limited resources. Abhi aapko sabko pata hai most of the labors have gone back. तो अभी सबसे बड़ा चैलेंज लोगों के लिए यही है, तो उसको अभी डिसीजन लेने के लिए बस जितने भी सीनियर मैनेजमेंट होगा, दे आर गोइंग टू डिसाइड ऑन देयर न्यू एक्शन प्लान कि जब न्यू नॉर्मल हमारी लाइफ स्टार्ट होगी, व्हाट वुड बी द न्यू एक्शन प्लान. सो दैट काइंड ऑफ थिंग वी डू इन द मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल. देन फाइनली कम टू द प्रोजेक्ट क्लोजिंग फेज, वेयर वी एक्चुअली हैंडिंग ओवर द प्रोजेक्ट टू द स्टेक होल्डर. आप यहाँ पे प्रोजेक्ट सबको सबमिट कर देते हो क्लाइंट को, and then also we submit the final reports as well as we do a special meeting for lessons learning. Is project mein humne kya kya galtiyan ki aur how we could have improved this project, what are best practices we could have been implemented in this project, to hum ye mistakes ko avoid kar sakte the. To closing phase mein we normally do the kind of postmortem, means ki hamari jo bhi naye humne kya nayi cheeze is project mein seekhi, kya nayi techniques develop ki, what all the mistakes we did so that we should not repeat them in near future. So these are the 5 phases of project management, or we call it as project management life cycle: initiation, planning, execution, monitoring and closing. Maybe it's a construction project or it is any kind of project, the concepts remain same, the life cycle remains same, right? So is it clear to all of you? You can type chat box. So in case you have doubts, we'll take it in the next at the end of the session. Now coming to what is the need of project management, why we are so much worried about everybody is the so like it is, as I told you that everybody is following this project management techniques or companies are implementing, because see there are very big challenges what everybody is facing. Kyunki aaj ke time pe abhi humko malum hai projects bahut simple nahi hai, jaise pehle hum log karte the projects are
becoming very, very complex nowadays. So, and every executive, because you will find we have your professors as well as your directors also were attending, you are a student. अभी आप में से भी कई लोगों ने ट्रेनिंग की होगी सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर में इंडस्ट्री पे, या आप लोगों ने जहाँ पे भी अपने जो समर ट्रेनिंग की होगी समर ब्रेक में किसी पर्टिकुलर कंपनी के अंडर में या किसी साइट पे जाकर के, बिकॉज सी नाउअडेज एवरीवन इज डिमांडिंग द प्रोजेक्ट इंफॉर्मेशन, प्रोजेक्ट विजिबिलिटी. जो चीफ कंपनी का है, जो सी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, ही वॉन्ट्स टू हैव द वेरी रिलेवेंट एंड वेरी काइंड ऑफ स्पेसिफिक काइंड ऑफ इन्फॉर्मेशन so that he can take the decisions. So nowadays they have got this kind of demand, and the team is basically working in a very collaborative manner, because most of the time what happens kisi project mein jab hum baat karte hain activities ki, so jo proper collaboration and jo communication has to be very, very strong. Because see, आप जब बात कर रहे हैं एक प्रोजेक्ट में, अगर आपको मैं छोटा सा एग्जांपल एक देती हूँ लैक ऑफ कोलैबोरेशन केस में, आई हैव अ वेरी स्मॉल प्रोजेक्ट, मुझे एक छोटा सा, मेरे पास में एक फार्म हाउस है एंड आई वांट की बाउंड्री वॉल पे मुझे प्लांट्स लगवाने हैं, ट्रीज प्लांट करवाने हैं. तो मैंने एक प्रोजेक्ट अपना डिसाइड किया मेरे पास, एंड आई जस्ट आस्क्ड अ पर्टिकुलर रिसोर्स, मैंने पर्सन एक्स को बुलाया और मैंने उसको बोला आपको 15 मई को मेरे सारे बाउंड्री वॉल पे गड्ढे खोद के जाना है. उसका टास्क मैंने ये उसका लोकेट कर दिया. देन आई कॉल अनदर पर्सन, पर्सन वाई, दैट आपको आकर के जो सैपलिंग्स है, जो पौधे हैं, वो आपको गड्ढों में पौधे डाल करके जाना है 16 तारीख को. और मैंने तीसरे बंदे को बुलाया कि 17 को पर्सन जेड हैज टू पुट द ट्री गार्ड, ट्री गार्ड लगाना है, उसका काम उतना ही, चले जाना है, ये मेरा प्रोजेक्ट है. पर्सन एक्स आया 15 तारीख को गड्ढे खोद के चला गया, पर्सन वाई 16 तारीख को आया ही नहीं, पर्सन जेड आया 17 तारीख को ट्री गार्ड लगा के चला गया, प्रोजेक्ट क्लोज. नाउ सी, कैन वी से दिस प्रोजेक्ट इज कंप्लीटेड? नो. व्हाई? बिकॉज देयर इज अ लैक ऑफ कोलैबोरेशन, बिकॉज एवरीबॉडी वाज नॉट नोइंग द प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव, प्रोजेक्ट गोल. तो जब भी हम बात करते हैं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की या प्रोजेक्ट की, तो प्रोजेक्ट टीम हैज टू बी वेरी मच collaboratively working on those project activities. Her team member को project का goal, project का objective मालूम होना चाहिए, ताकि वो उस project को successfully complete करने के लिए अपना 100% effort डालेगा. Until and unless उसको requirement ही नहीं मालूम है, project के objective ही नहीं मालूम है, उसको खाली आपने task दे दिया, तो वो align नहीं होगा आपके project objective से. तो collaboration के लिए we have to have got good project management techniques जो हम लोग deploy करते हैं project पे. एंड डेफिनेटली आज की जो इंडस्ट्री है वो बहुत सारे यूनिक प्रोसेसेस एंड रेगुलेशंस पे फॉलो कर रहे हैं, फॉर विच दे नीड सर्टेन टाइम टेस्टेड प्रैक्टिसेस और टूल्स एंड टेक्निक्स विच दे कैन एम्प्लॉय इन देयर प्रोजेक्ट एक्टिविटीज. बहुत सारे प्रोजेक्ट इसीलिए भी फेल हो रहे हैं बिकॉज दे आर नॉट मीटिंग द कस्टमर एक्सपेक्टेशंस, बिकॉज वी आर नॉट फॉलोइंग द राइट गाइडलाइन, राइट प्रैक्टिसेस, राइट प्रोसेसेस टू कम्प्लीट our project. So that is why these are certain challenges which industry is facing. Now how to solve this particular challenge, or how we can come out with this challenges or problem jo hamari hai. So as we know, for project management the most popular, the best tool which is available is the Primavera. There is another software called MS Project, which normally the small medium companies or the individual, you can say the builders, are using, because they are working on some small projects, so they can do with the help of that. But since we are working for a big goal, we are thinking big, so let's consider the big project. So project management tool, the most popular tool is the Primavera tool, because it allows project management regardless of the complexity, coordination between the designer, contractors and all beneficiaries. जो भी हम बात कर रहे थे, आपका पूरा कोलैबोरेशन, पूरा हमारा कनेक्शन प्रोजेक्ट में, जितने लोग भी इन्वॉल्व है, एक डिजाइनर, एक वेंडर, सप्लायर जो आपके मटेरियल दे रहा है, और जो आर्किटेक्ट है, इसके अलावा जो इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, जो भी टीम मेंबर्स काम कर रहे हैं, आप सबके साथ कोलैबोरेटिव वे में वर्क कर सकते हैं, राइट? एंड इट ऑल्सो बेसिकली इनेबल्स यू व्यूइंग द एग्जीक्यूशन स्टेज ऑफ ऑनगोइंग प्रोजेक्ट. आपके कंपनी के हेड्स अपने ऑफिस में बैठ करके भी किसी भी साइट की क्या प्रोग्रेस चल रही है ऑनगोइंग प्रोजेक्ट का, दे कैन हैव अ क्लियर कट व्यू फ्रॉम द सॉफ्टवेयर इटसेल्फ. इट गिव्स यू दैट काइंड ऑफ फीचर
that we can view the exact happening on a particular site. एक पूरा विंडो हमारे पास उसमें आ जाती है. Project comparison can be done very easily with the help of charts, forecasting, project data, and it is very user-friendly software जो हम लोग use करते हैं. Runvera was launched in 1983 by Runvera Systems and it has been adopted by Oracle in 2008. So it includes all your project management, product management, collaboration and control capabilities with other softwares also. जिससे आप लोगों ने जो हमारे पास ERP पे कई companies काम करती हैं. ERP is nothing but the enterprise resource planning जिसमें हमारे जितने different functionalities होती हैं departments की, चाहे वो procurement, billing, मैन्युफैक्चरिंग, सारे डिपार्टमेंट्स उससे हमारे लिंक हो जाते हैं. तो Runvera कैन बी बेसिकली कंपैटिबल है उन ERPs के साथ. इट हैज गॉट एन इंटीग्रेशन विद द ERP सिस्टम आल्सो. दैट इज व्हाई मोस्ट ऑफ द मल्टीनेशनल कंपनीज आर वर्किंग ऑन Runvera फॉर मैनेजिंग देयर प्रोजेक्ट. Runvera कम्स इन थ्री एप्लीकेशंस. इट इज बेसिकली P6 प्रोजेक्ट प्लानिंग मैनेजमेंट, P6 एंटरप्राइज प्रोजेक्ट पोर्टफोलियो मैनेजमेंट एज वेल एज टीम मेंबर. क्योंकि Runvera जब हम काम कर रहे हैं सब लोगों के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ वर्किंग होती है. मुझे जरूरी नहीं सारी चीजों पे काम करना है, मैं पर्टिकुलरली कुछ फीचर्स पे काम करूंगी और जो साइट पे काम कर रहे हैं, जो हमारे इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, उनको खाली डेटा अपडेट करना है, अपना डे टू डे प्रोग्रेस अपडेट करनी है. सो दे वुड बी सिंपली यूजिंग द टीम मेंबर. सो इट डिपेंड्स ऑन द एप्लीकेशन, इट डिपेंड्स ऑन द पर्सन विच एप्लीकेशन इज यूजफुल फॉर हुम. सो विल बी सीइंग वन बाय वन all these features, because जब हम बात कर रहे हैं अपने सॉफ्टवेयर पे किस तरह की इंडस्ट्रीज Runvera पे काम कर सकती है, कौन कौन सी इंडस्ट्रीज यूज कर रही है. सो दीज आर सम ऑफ द एग्जाम्पल द इंडस्ट्रीज फ्रॉम योर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, दैट इज योर रोड्स, इरीगेशन, एयरपोर्ट्स, रेलवे, ऑल टाइप ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कंपनीज, स्मार्ट सिटीज, रियल एस्टेट डेवलपमेंट, फैसिलिटीज ऑपरेशन कंपनीज, दे आर यूजिंग Runvera सॉफ्टवेयर. Because they are all project-driven industry. Then we have got power sector, telecom sector, manufacturing, oil and gas, pharmaceuticals companies. Everyone is using this project management software for managing their project. Now, managing project, सबसे important challenge जो हमारे पास में है, because we should know what to do. What means project में हमारे को मालूम है कि हमको एक बिल्डिंग बनानी है. अब उस बिल्डिंग को बनाने के लिए हमारे लिए स्कोप क्या होना चाहिए, व्हाट ऑल एक्टिविटीज वी हैव टू डू, एंड देन वी हैव टू चेक हाउ मच रिसोर्सेस आर वी गोइंग टू यूज, कितना मटेरियल, कितना मैन पावर हमको कहाँ यूज करना है. देन वेन विच एक्टिविटी इज गोइंग टू स्टार्ट, आपको कौन सी टास्क कब खत्म करना है, कब शुरू करना है, यू शुड नो. बिकॉज आपके प्रोजेक्ट को अगर आपको टाइम पे कंप्लीट करना है तो उसके लिए हमारे पास पूरा प्लान पहले से होना चाहिए कि कौन सी एक्टिविटीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है जिसको हमें टाइम पे कंप्लीट करना जरूरी होता है. उसको हम लोग बात करते हैं, जो थर्ड ईयर स्टूडेंट्स होंगे, फाइनल स्टूडेंट्स होंगे, दे हैव स्टडीड क्रिटिकल पाथ. आप लोगों ने पढ़ा होगा थर्ड ईयर में या फाइनल ईयर में सिलेबस में अपने. अगर आप लोगों ने अगर पढ़ा है तो प्लीज टाइप यस इन द चैट बॉक्स. राइट, सो क्रिटिकल पाथ इज व्हाट वी आर गोइंग टू define when we are talking about the project management. So project management pe critical path ka significance bahut zyada hai, because if we know our critical path is basically the shortest time or the minimum time required to complete your project, or whatever activities should be completed which are on the critical path on time. Agar aapne critical activities ko time pe complete nahi kiya, aapka project 100% delay hoga. So that is why once we know our critical path, we should focus 100% on our critical path so that we will ensure our timely completion of the project. Or अभी हम देखेंगे जब मैं आपको सॉफ्टवेयर पे डेमो दूंगी क्रिटिकल पाथ. जैसे आप जिन्होंने पढ़ा हुआ है मालूम है व्हाट वी कैलकुलेट द टोटल फ्लो. राइट, सो टोटल फ्लो इज नथिंग बट नंबर ऑफ डेज वी कैन डिले अ टास्क विदाउट इफेक्टिंग द फिनिश डेट ऑफ द प्रोजेक्ट. आप कितने दिन किस टास्क को डिले कर सकते हो प्रोजेक्ट की एंड डेट को चेंज किए बिना, दैट इज कॉल्ड टोटल फ्लोट. तो टोटल फ्लोट अगर जीरो है, दैट मीन्स दैट इज द क्रिटिकल एक्टिविटी. उस पर वी कैन नॉट इवन अफोर्ड वन डे ऑफ फ्लोट ऑल्सो. एक दिन का भी डिले हम उस पर अफोर्ड नहीं कर सकते हैं. और जो एक्टिविटीज क्रिटिकल पाथ में नहीं आ रही है
उन एक्टिविटीज में हमको फ्लोट मिलता है। फ्लोट मतलब हम उनको उतने दिन तक डिले करने से भी आपके प्रोजेक्ट की फिनिश डेट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, राइट? सो मोस्ट ऑफ यू हैव स्टडीड दिस क्रिटिकल पाथ। सो द अल्टीमेट एम इज क्रिटिकल पाथ एंड देन हाउ वी आर गोइंग टू डू, हाउ वी आर गोइंग टू मॉनिटर अवर प्रोजेक्ट। So these are some of the challenging questions when we are talking about the project management. What to do, when to do, how to do it, how much resources we are going to use on the project activities. So we'll be seeing one by one the complete roadmap of Primavera. As we have already seen the five phases: initiation, planning, execution, monitoring, and closing. So initiation phase में जब हम बात कर रहे हैं Primavera के लिए, so that means फर्स्ट फेज में हम लोगों को मालूम होना चाहिए हु इज द प्रोजेक्ट मैनेजर फॉर दिस प्रोजेक्ट, हु ऑल विल बी द टीम मेंबर्स, व्हाट इज द फिजिबिलिटी फॉर वर्क दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट। वो हम इनिशिएशन फेज में डिसाइड करते हैं वेदर इट इज वर्थ डूइंग दिस प्रोजेक्ट और नॉट, एंड वी कलेक्ट द रिलेवेंट डॉक्यूमेंटेशन फॉर द दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट। आपका जो टेंडर डॉक्यूमेंट्स होते हैं, बिल ऑफ कलेक्ट करते हैं, एंड ऑल्सो वी सेटअप अवर पीएमओ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑफिस। Project management office is nothing but it coordinates all your project management activities. So this is what in initiation phase we do in Primavera. Then coming to the next phase, jo humne padha tha, that was the planning, isn't it? So planning means we are going to have a detailed plan of our project, that is scope, what all activities we have to do. कब करना है उनको, हमारा जो टारगेट फिनिश डेट क्या होगा, व्हाट कुड बी अवर वर्किंग टाइम, व्हाट कुड बी द रिसोर्सेज, सो रिसोर्स प्लानिंग हैज टू बी डन, कॉस्ट प्लानिंग हैज टू बी डन। सो यू हैव टू हैव योर फाइनेंशियल प्लान। फाइनेंशियल प्लान से मतलब है आपको पता होना चाहिए आपका कैश फ्लो, आपके पास कितना फंड कब आने मिलेगा, एंड हम लोगों को कितना फंड प्रोजेक्ट में हम खर्च कर रहे हैं, हमारा कैश आउटफ्लो क्या है, इनफ्लो क्या है, दैट शुड बी मैच। क्योंकि आपको पता है कि आपने जो प्रोजेक्ट का शेड्यूल बनाया है उसमें हम आपको कब क्या एक्टिविटीज करनी है, कितना हमारा उसमें खर्च आएगा, सो हाउ मच वी आर स्पेंडिंग व्हेन, दैट वी नो, बट इट शुड ऑलवेज मैच विद द इनकम। आपको फंड फ्लो, आपके पास फंड अवेलेबल कैसे होंगे, बिकॉज हर ऑर्गेनाइजेशन पे एक टाइम के बाद ही फंड एलोकेट होता है। ऐसा नहीं होता है कि आप डेली जाकर के, हफ्ते जाकर के खड़े हो जाएंगे सर पैसा चाहिए। सो देयर इज ऑलवेज inflow and outflow that should be matched. So that is what in planning we should do, because we have to work on a very realistic plan. Realistic plan se matlab hai ki that should be executable. Abhi jaise for example we all know that abhi aapko pata hai ki agar ek particular building ka brickwork karna hai, ab mere paas maloom hai wo jo area hai us building ka, for example wo 500 square meter hai, aur mere ko jo mera brickwork ki quantity hai suppose 1000 cubic meter quantity hai। अब 1000 क्यूबिक मीटर क्वांटिटी के को मिनिमम कितना टाइम लगेगा, अगर मैं चार लेबर लगा रहा हूँ या दो मेसन लगा रहा हूँ तो कितना टाइम लगेगा, एक लेबर एक मेसन से कर रहा हूँ तो कितना टाइम लगेगा, तो वो रियलिस्टिक होना चाहिए हमारे लिए। ऐसा नहीं है कि हम लोग एक जस्ट टाइम ड्यूरेशन की, ठीक है, एजम्पशन बेस पे की, ठीक है, ये काम 5 दिन में हो जाएगा, 6 दिन में हो जाएगा। तो इट हैज टू बी अ वेरी रियलिस्टिक वे में आपको प्लान करना होगा सो देट यू कैन कम्प्लीट इट ऑन टाइम। अनरियलिस्टिक शेड्यूल कभी भी नहीं होना चाहिए कि आपको पता है कि अगर आपको एक 500 पेजेस के बुक पढ़नी है, आप बोलो मैं एक दिन में या एक घंटे में पढ़ लूंगा, एक दिन में चलो ठीक है हम पढ़ सकते हैं, मगर एक घंटे में इट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल 500 पेजेस रीड करना सबके लिए। मे बी देर आर फ्यू पीपल जो कर सकते हैं जिनके पास एक्सपीरियंस है, बट वो आपको चेक करना है कि इट शुड बी वेरी वेरी रियलिस्टिक प्लान फॉर यू। यू हैव टू मेक अ क्वालिटी प्लान फॉर योर प्रोजेक्ट एज वेल एज वी हैव डेवलप अवर एक्सेप्टेंस प्लान इन प्लानिंग फेज। एक्सेप्टेंस प्लान से मतलब है जो आपने आपके प्रोजेक्ट का प्लान बनाया है कि हमारा ये एक्टिविटीज हम ऐसे ऐसे करेंगे, इतने रिसोर्सेस काम करेंगे, इतना पैसा हम खर्च हो रहा है, तो वो आपके मैनेजमेंट से, वो हमारे सीनियर लेवल पे अप्रूव हो चुका है, तो दिस इज एक्सेप्टेबल टू अस, हमारा ये टारगेट आपने जो प्लान बनाया है वी आर ओके विद इट, ये हमने अप्रूव कर दिया है, आप इस प्लान को फॉलो करो। आपने अगर एक प्लान बनाया कि जीपी बिल्डिंग है वो मैं 8 महीने खत्म करूंगा, इस तरीके से हमारा वर्क शुरू है, ये रिसोर्सेस चाहिए होंगे, इतना पैसा हमको चाहिए होगा, इन कंडीशंस की हमने प्लान बना दिया। आफ्टर सीन अगर हमारी प्लानिंग जो है वो हमने अपना एक रियलिस्टिक प्लान के साथ कंप्लीट कर दिया है, हमारा जो प्लान है वो हमारा अप्रूव हो चुका है, अब हम लोगों को
अपना उसी के अकॉर्डिंगली जो है एग्जीक्यूशन करना है. सो व्हाटएवर यू हैव प्लान नाउ यू आर गोइंग टू एक्चुअली डू ऑल दोस एक्टिविटीज. एग्जीक्यूशन इज सिंपली यू आर नॉट वर्किंग द प्लान. जो भी आपने लिस्ट बनाई थी, जो भी आपने एक्टिविटीज सेट की थी, उसके हिसाब से आप आपके प्रोजेक्ट को पूरा प्रोग्रेस पे लेकर के आओगे. आप आपकी रिपोर्ट्स कलेक्ट करोगे, स्टेटस डेटा कलेक्ट करोगे, कितनी एक्टिविटीज कब शुरू हुई, कब खत्म हुई, कितने मैन पावर हमारे काम कर चुके, ऑल दोस थिंग्स वी डू इन एग्जीक्यूशन. तो वो हम लोग प्रनवेरा पे भी करते हैं सेम उसी वे में. देन पे तो यहाँ पे हमारा जो बेसलाइन शेड्यूल टारगेट प्लान था और एक्चुअल प्लान दैट वी आर गोइंग टू कंपेयर. सो वी हैव टू कंपेयर अवर प्रोजेक्टेड एंड द एक्चुअल कॉस्ट. हमारे मैनुअल हमारे जो रिसोर्सेज हमारे प्लान में कितने थे, हमारे कितने रिसोर्सेज हैं, ऑल दोस थिंग्स वी आर गोइंग टू चेक इन मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल फेज. हमारा प्लान से कितना शेड्यूल पीछे चल रहा है, कितनी कॉस्ट ज़्यादा खर्च हो रही है, कितना हमारा मैन पावर जो था हमने प्लानिंग में सोचा था कि 10 लेबर से काम करा लेंगे, एक्चुअल में भी हमने 10 लेबर से कराया या हमको 12 लेबर लगानी पड़ी. पार्टिसिपेंट में रहे सर, आप थोड़ा हेल्प करें. इफ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन यूज चैट बॉक्स. सो द टेक्निक्स ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट व्हाट वी फॉलो बेसिकली इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. These techniques of project manage are who has decided. आप लोगों ने आपके सिविल में IAS code books पढ़ते हो, right? आपकी स्टील की अलग code book है, सिस्पेक की अलग code book दी हुई है, हमारे पास सबके अलग code books है. Project management की जो code book है वो हम follow करते हैं PMI की. PMI is nothing but the Project Management Institute. ये governing body है US organization जिसने हमारे लिए tools and techniques and best practices, best principles, बेस्ट हमारे लिए जो कह सकते हैं कि टाइम टेस्टेड और जो लोगों ने जो बिल्कुल ही कह सकते हैं टाइम प्रूवन एक्टिविटीज है वो पूरे गाइड बनाई हुई है. उसको हम बोलते हैं प्रोजेक्ट मैनेजमेंट बॉडी ऑफ नॉलेज. सो पिम्बॉक हैज गॉट ऑल दीज प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टेक्निक्स. जैसे अगर आपको आपके प्रोजेक्ट की क्वालिटी इंश्योर करनी है तो आपको आपके प्रोजेक्ट का क्वालिटी प्लान कैसे बनाना होगा, हमको हमारी प्रोजेक्ट की जो क्वालिटी मेट्रिक्स है वो कैसे बनाने होंगे, अगर हमको प्रोजेक्ट का शेड्यूल टाइम जो डेवलप करना है तो शेड्यूल मैनेजमेंट के लिए क्या टूल्स एंड टेक्निक्स होनी चाहिए, क्या आपको इनपुट्स कंसिडर करने होंगे, आपको वो सारे इसमें हमारे पास गाइड में अवेलेबल हैं. और ये हम जो टेक्निक्स हैं ये हम आपको जब पढ़ाते हैं प्रनवेरा सॉफ्टवेयर उसमें भी पूरी टेक्निक्स के साथ ही कवर करते हैं. सो ऑल दीज टेक्निक्स रिलेटेड टू टाइम मैनेजमेंट, कॉस्ट मैनेजमेंट, रिसोर्स मैनेजमेंट, प्रोक्योरमेंट मैनेजमेंट, क्वालिटी, रिस्क, ऑल दीज टेक्निक्स वी फॉलो फ्रॉम PMI, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट की जो गाइड है PMBOK, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट बॉडी ऑफ नॉलेज. सो वी फॉलो विद दैट. सो आई थिंक विकास इट इज क्लियर टू यू, राइट? सो ऑल दीज टेक्निक्स व्हाट वी फॉलो इज फ्रॉम द PMBOK. सो PMBOK इज अ गाइड विच इज द कंप्लीट गाइडलाइंस फॉर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एंड दिस गाइडलाइन are decided by PMI. So most of the countries, Asian countries, European countries are following PMI guidelines for managing their project. Again, जो PMI ने guidelines बनाई है, they are the standards actually. वो standards अगर आप follow करोगे तो आपके लिए बहुत अच्छा है. Your probability of getting success in project is much much more higher. But again, they are not mandatory. Standards are always which should be followed. But rules are there which must be followed. The difference between rules and standards. क्योंकि आप अगर standards follow नहीं करोगे तो कोई आपके ऊपर penalty, कोई आपको jail में डाल देगा. But आप rules अगर follow नहीं करते तो you have got punishment, you have got the penalty. So standards are something which should be followed. Just like हमारे पास गीता, बाइबल, कुरान में हमारे पास principles लिखे हुए हैं, आप follow करोगे आपकी life के लिए अच्छे हैं. Similarly, project management के principles हमारे PMBOK में mentioned है. और जब हम पढ़ते हैं तो we always consider those guidelines, those techniques जब हम project management की बात करते हैं, right? So monitoring के बाद then coming to your finally closing where we handed over our project and अपने lessons learning हम लोग record रखेंगे and project का जो end product है जो वो हम लोग हमारे stakeholders को deliver कर देते हैं on the end. So benefits is all we have seen. The most of the industries, if you talk about the construction firms,
They are working on Primavera, power companies, oil companies. Already I have shown you the industries which are using Primavera. Now this is a kind of snapshot. ये जो हम लोग बात कर रहे हैं, जो मैंने आपसे बोला था, हम लोग गैंट चार्ट या जो हम बात करते हैं हिस्टोग्राम की, ये जैसे रिसोर्सेज कैश फ्लो, हम लोग किस तरह से कैसे स्पेंड कर रहे हैं प्रोजेक्ट में, किस वीक में, किस मंथ में कितना हमारा स्पेंड हो रहा है, उसका आपको दिख रहा है. और ये जो कर्व दिख रहा है ये क्यूमुलेटिव का, कि हमारा कैश हमेशा जो प्रोजेक्ट में जो कॉस्ट है वो हमेशा शुरू में धीरे धीरे बढ़ेगी, एंड में आपकी हल्की सी डिक्लाइन होती है. और ये हमारी एक्टिविटीज का शेड्यूल है. जैसे ये जो येलो लाइन दिख रही है ये हमारा टारगेट था, ये बेसलाइन में हमारा अप्रूव प्लान था, बट एक्चुअल में हमारा ये डिले हुआ इतना. तो ये हमारा प्लान प्रोसेस एक्चुअल हम लोग देखते हैं. अभी मैं सॉफ्टवेयर पे आपको एक बार दिखाऊंगी इसका पूरा प्रोडक्ट डेमोन्स्ट्रेशन, हाउ इजिली वी कैन डू द प्लानिंग एंड मॉनिटरिंग. नाउ कमिंग टू द जॉब प्रोफाइल विच यू कैन have, which you can be after completing your project management, or if you complete project management along with your other designing skills, जो आप लोगों ने पढ़ा है, you can be a good project scheduler, planning engineer, project engineer, technical architect. So these are some of the job profile which you can get after learning project management tools. Yes. Job of Primavera is increasing day by day, and every industry is requiring project management expert. Nowadays, all the government corporates are also looking for their projects to be completed on project management on Primavera. Ma'am, you can continue. No? Some of the companies with which we have worked, where we have worked on the project, Lucknow Metro, आप लोगों ने देखा है, आपने High Court का जब देखा था, ये 2010-11 में जब पूरी buildings का पूरा आप लोगों ने target plan बनाया था Primavera पे, एंड उसकी पूरी रिपोर्ट, मॉनिटरिंग रिपोर्ट हम लोग वीकली देते थे जजेस के पास पे, कि किस वजह से प्रोग्राम डिले चल रहा है, क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं. सो ऑल दोस प्रोग्रेस रिपोर्ट, परफॉर्मेंस रिपोर्ट वी यूज्ड टू शेयर. एंड अभी आप लोगों ने देखा होगा ये नया आपका सचिवालय बिल्डिंग एक्सटेंशन जो बने दारुल शफा पे, न्यू बिल्डिंग दैट वॉज डेवलप्ड ऑन, उसका जो टारगेट प्लान था वो Primavera पे हमने बनाया है. शहीद पथ की जो प्लानिंग थी NKG की, दैट वी डिड. न्यू टर्मिनल एयरपोर्ट ब्रह्मपुत्र वालों ने कॉन्ट्रैक्टर से डिड द वर्क ऑन Primavera. सो वी हैव ट्रेन्ड लखनऊ मेट्रो जनरल कंसल्टेंट्स जो थे, टाटा प्रोजेक्ट्स इज इन्वॉल्व्ड इन मेट्रो प्रोजेक्ट, LNT, इवन उनके जो कॉन्ट्रैक्टर हैं सैम इंडिया एंड कैनन फास्टनर्स जो स्टेशन के इंटीरियर कर रहे हैं, वी हैव ट्रेन्ड देम ऑन Primavera, एंड ऑल्सो वी हैव वर्कड ऑन देयर प्रोजेक्ट शेड्यूल एज वेल. सो LNT, सारा, ओमैक्स ऑटो, गैमन इंडिया, यूपी स्टेट ब्रिज कॉर्पोरेशन, टाटा मोटर्स, बजाज इलेक्ट्रिकल, JK ग्रुप, विजय निर्माण, जल निगम, जो आपका जो नया वो बना है स्टेडियम, इंटरनेशनल स्टेडियम, इट वॉज उनके जो कॉन्ट्रैक्टर थे विजय निर्माण ग्रुप. सो वी डिड इवन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ऑन Primavera फॉर दैट प्रोजेक्ट ऑल्सो. सो वी हैव क्रॉट मेनी रियलिस्टिक प्रोजेक्ट, रियल टाइम प्रोजेक्ट है. तो हम जब बात कर रहे हैं, जो भी थर्ड ईयर फाइनल के स्टूडेंट हैं, इवन सेकेंड ईयर के भी, अगर आप चाहते हो तो इस ट्रेनिंग में हम आपको एक पूरा G+3 बिल्डिंग का प्रोजेक्ट बनाना, प्लानिंग उसकी कैसे होती है वो पूरा हम शेयर करेंगे आप लोगों के साथ में, कि आपको उसमें किस तरह से स्कोप बनाना होता है, कैसे हमें रिसोर्स मिलने. आई वांट टू आस्क अ क्वेश्चन टू ऑल द स्टूडेंट्स प्रेजेंट हियर. कितने लोगों को, अगर मैं हम बोले या आपके चोड़ी सर बोले G+3 बिल्डिंग का प्लान बनाइए या एक्टिविटीज लिखिए, आप लोग लिख सकते हो, प्लीज राइट इन अ चैट बॉक्स. आप कितने लोग प्लान बना सकते हो, हम ये जानना चाहते हैं. अगर मैं एक क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि G+3 का प्लान बना के दीजिए, G+3 का प्लान से मतलब है कि क्या क्या एक्टिविटीज आपको करनी होंगी और वो एक्टिविटीज कैसे होंगी, कौन सी एक्टिविटी किसके ऊपर डिपेंडेंट होगी, किसके बाद आप कर सकते हो, कितने दिन बाद शुरू कर सकते हो, उसमें कौन कौन से रिसोर्सेज लगेंगे, मटेरियल कितना लगेगा, इस तरह का हम लोग. एक जो थर्ड ईयर फाइनल के स्टूडेंट जिन्होंने ट्रेनिंग करी है साइट पे, आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो बना सकते हैं G+3 या G+1 का ही ले लो आप, क्योंकि एक फ्लोर का जैसे प्लानिंग होगी वैसे सेकंड थर्ड फ्लोर की प्लानिंग होगी. आप अगर एक फ्लोर की भी बना सकते हो तो उसका पूरा प्लान से मतलब होता है कि एक्टिविटीज, उन एक्टिविटीज की लिंकिंग, कौन सी एक्टिविटी किस एक्टिविटी पे डिपेंडेंट होगी. मतलब अगर आपको मालूम है एक्सकेवेशन के कितने दिन बाद आपको आपकी PCC RCC शुरू कर सकते हो, कितने दिन बाद कॉलम शुरू करोगे, कितने दिन बाद आपका ब्रिक वर्क होगा, वो सारा शेड्यूल आप कैसे बना सकते हो और रिसोर्सेस के साथ में. कोई अगर बना सकता है दैट इज वेरी गुड,
और अदरवाइज आप में से एक मैंने पोल भी अभी आपको डाला है, ऑल ऑफ यू कैन आंसर एंड ऑल्सो देन आई विल बी गिविंग यू द प्रोडक्ट डेमोन्स्ट्रेशन हाउ इजिली वी कैन डेवलप अवर शेड्यूल यूजिंग द सॉफ्टवेयर. आप कितने इजिली आपके प्रोजेक्ट का कैश फ्लो, आपके प्रोजेक्ट की जो रिसोर्स रिक्वायरमेंट्स है वो सारा कुछ हम एक अपना प्लान बनाने के बाद मॉनिटरिंग भी आप कैसे कर सकते हो कि हमारा कितना वेरिएशन आ रहा है प्लान वर्सेस एक्चुअल. मोस्ट ऑफ यू हैव आई थिंक आंसर्ड. सो यू कैन कंटिन्यू विद योर आंसरिंग चैटिंग. So great, there are few people who have mentioned that they can prepare, wonderful. So definitely you can be a good planner in case you can develop. I think most of you are able to see my Primavera screen now. I have shown, open the software, right? So my screen is visible to all of you. Good, thank you. So fine, so this is a Primavera software. As we discussed the project portfolio management software, so if we see this software, we can see there is a company called All Initiative, which is having different type of working. उनके पास एक engineering and construction division है जिसमें ये सारे projects चल रहे हैं. Energy services में हमारे ये सारे projects चल रहे हैं. So we can see ये ऑल एनर्जी सर्विसेज के मैन्युफैक्चरिंग में इतने प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं एंड यू कैन सी द बजट आल्सो, राइट? एंड उनकी कंप्लीशन एट कंप्लीशन कॉस्ट क्या थी, ओरिजिनल बजट कितना था और कंप्लीशन कॉस्ट उनकी क्या रही. सो वी कैन सी एक ओवरऑल समरी हम यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पर्टिकुलर, क्योंकि ये हम लोगों को सीनियर मैनेजमेंट को ये सारा काम होता है. तो जैसे मैंने आपसे बोला Primavera एक रिसोर्स से लेकर के हर कोई यूज करता है, अपने अपने लेवल पे वो काम करते हैं. नाउ इफ वी टॉक अबाउट अ पर्टिकुलर प्रोजेक्ट, तो यहाँ पे मैं एक आपको प्रोजेक्ट दिखाती हूँ. जैसे एक प्रोजेक्ट है, इसमें हमारी एक्टिविटीज हैं, ये कंस्ट्रक्शन का ही प्रोजेक्ट लिया है मैंने. एक्सकेवेशन है, उसको हम लोग 5 days में कंप्लीट कर रहे हैं. और जो हमारा PCC वर्क है, रेनफोर्समेंट का काम है, फॉर्म वर्क, कॉन्क्रीटिंग, वाटर प्रूफिंग, ये सारी एक्टिविटीज में मोस्ट ऑफ यू माइट बी फेमिलियर. फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट के लिए हो सकता है थोड़ा सा भी समझने में दिक्कत हो, बट आई थिंक सेकंड थर्ड फाइनल स्टूडेंट कैन इजीली अंडरस्टैंड कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज जो हमारी हैं. ये भी एक रियल टाइम प्रोजेक्ट का ही मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि ये जितनी भी एक्टिविटीज हैं वो हमारी एक एस्टिमेटेड ड्यूरेशन, जो ड्यूरेशन भी हम लोग एस्टिमेट करते हैं बेस्ड ऑन द रिसोर्सेज. आप देख रहे हैं नीचे हमने रिसोर्सेज भी लगाए हुए हैं, कितने हमारे एक्सकवेशन पे डंपर, हेल्पर, लेबर काम कर रहे हैं, रेनफोर्समेंट पे हमारे क्या क्या रिसोर्सेज लगे हुए हैं, कॉन्क्रीटिंग में हमने एक लेबर मशीन कितने लगाए हुए हैं. सो ऑल दोज रिसोर्सेज वी फीड, देन ओनली वी कैन इजीली कम टू नो हमारी इस एक्टिविटी पे लेबर कॉस्ट कितनी आ रही है, मटेरियल कॉस्ट कितनी आ रही है, मशीनरी कॉस्ट कितनी आ रही है. अभी यहाँ पे नॉन लेबर मीन्स मशीनरी कॉस्ट 0 दे रखी है, क्योंकि हमारे जो मशीनरी जो रिसोर्सेज हैं वो सारे हमारे इनबिल्ट है इस कंपनी के लिए, क्योंकि हमको कोई किराए पे या कोई हमें खरीदने नहीं पड़े. इसीलिए ये जितनी भी मशीन्स हमारी हैं, क्रेन, JCB, सबकी कॉस्ट हमने 0 लगा रखी है. अगर इन केस आप लोगों ने रेंटल पे मंगाना है, जैसे ही आप इसकी कॉस्ट डालोगे उसके अकॉर्डिंगली वो हमारे प्रोजेक्ट पे भी कॉस्ट शो कर देगा कि आपकी टोटल नॉन लेबर कॉस्ट कितनी इस प्रोजेक्ट में आएगी. तो ये सॉफ्टवेयर में हम इजीली पूरी कॉस्ट अपनी चेक कर सकते हैं कि आपकी हर एक्टिविटी पे लेबर कॉस्ट कितनी है, मटेरियल कॉस्ट कितनी है, मशीनरी कॉस्ट कितनी है और टोटल कॉस्ट आपके प्रोजेक्ट की कितनी हो जाएगी. तो वो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी एक्टिविटी की कॉस्ट भी और टोटल हमारी कॉस्ट कितनी आ रही है फाउंडेशन पे, टोटल आपकी कॉस्ट प्रोजेक्ट पे कितनी आ रही है. ये रोड ओवर ब्रिज का कंस्ट्रक्शन का प्रोजेक्ट है, तो आपका पूरा ये प्रोजेक्ट का टोटल बजट आ गया है यहाँ पे और ये हमारा पूरा उसका बाइफर्केशन आ रहा है कि फाउंडेशन पे हमारा कितना खर्च हो रहा है और जो हमारा Tier 1 कंस्ट्रक्शन है उस पर कितना खर्च हो रहा है, Tier 2 पे कितना हो रहा है और जो शेड्यूल हम बनाते हैं वो हम लोग बनाते हैं, रिलेशनशिप देते हैं हर एक्टिविटी की सीक्वेंसिंग, क्योंकि हम सारी एक्टिविटीज एक साथ तो स्टार्ट नहीं कर सकते हैं. तो यहाँ पे आप गैंट चार्ट पे भी देख रहे होंगे हर एक्टिविटी और उसका एक रिलेशनशिप लाइन दिख रही है. यहाँ पे जैसे आपके पास शेड्यूल आ रहा है, एक्सकेवेशन हमारा 8th को शुरू होगा, 12th को फिनिश होगा,
जो पीसीसी वर्क है वो 12th से लेकर 13th को कंप्लीट हो रहा है, तो ये हमारे पास हर एक्टिविटी का शेड्यूल, फाउंडेशन हम किस डेट पे स्टार्ट करके कब कंप्लीट कर रहे हैं एंड टोटल प्रोजेक्ट हमारा कब शुरू होके कब कंप्लीट हो रहा है. सो दिस इज व्हाट वी कैन डेवलप अवर कंप्लीट शेड्यूल. शेड्यूल मीन्स खाली टाइम का ही नहीं, हमारे प्रोजेक्ट के बजट का भी हम डेवलप कर सकते हैं इजीली. जब आप डिटेल एक्टिविटीज प्लान करोगे उनकी पूरी, जो हमारी एक्टिविटीज के साथ उनकी ड्यूरेशन, उनकी सीक्वेंसिंग, रिसोर्स, तो ये हमारे पास एक पूरा डिटेल वर्क प्लान आ गया. नाउ दिस इज द प्लान. अगर आप इसको फॉलो करोगे सिंसियरली, रिलीजियसली, आपका प्रोजेक्ट टाइम पे कंप्लीट हो जाएगा. अभी यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ एक्टिविटीज रेड में है, कुछ ग्रीन में है. मैंने आपको बताया था जब आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पे हम बात करते हैं क्रिटिकल पाथ की, इजंट इट? सो रेड आर द क्रिटिकल एक्टिविटीज. यहाँ पे जैसे हम देखेंगे तो जितनी भी, ये बहुत बड़ा क्योंकि प्रोजेक्ट है, तो जितनी भी हमारी एक्टिविटीज हैं, जो हमारी क्रिटिकल एक्टिविटीज होंगी वो आपकी यहाँ पे शो हो जाएंगी रेड में. सो रेड आर द क्रिटिकल एक्टिविटीज, ग्रीन आर द नॉन क्रिटिकल एक्टिविटीज है. जैसे ही आपने सीक्वेंस की तो जो फ्लोट है वो हमको मिलेगा, किस एक्टिविटी में कितने डेज का फ्लोट है, 16, 59, यू कैन सी. और जो क्रिटिकल एक्टिविटी होंगी वहां पे 0 डेज का फ्लोट है. तो अगर आपने आपके क्रिटिकल पाथ को टाइमली कंप्लीट किया, उनको डिले नहीं किया, डेफिनेटली आपका प्रोजेक्ट भी टाइम पे कंप्लीट हो जाएगा. नाउ वंस यू हैव डेवलप्ड योर एक्टिविटीज, आपने रिसोर्स भी प्लान कर दिए, हमारे पास पूरा एक डिटेल आ जाएगा कि आपको कौन से रिसोर्स किस मंथ में या किस वीक में कितने चाहिए. अभी जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो RCC M40 है, RCC M40 हमको अगस्त के मंथ में कितना लगेगा, सितंबर में कितना रिक्वायर्ड है, अक्टूबर में कितना रिक्वायर्ड है. आपके जितने भी मटेरियल्स हैं या जितने भी रिसोर्स हैं, कारपेंटर, स्टील फिटर, हमारे किस वीक में, किस मंथ में, क्योंकि यह भी हम लोगों ने वीक वाइज सेट कर रखा है. सिमिलरली आप इसको डे वाइज, वीक वाइज कैसे भी सेट कर सकते हैं, या हमारे पास अब हर वीक का आ जाएगा. और उसको भी आप डिटेल में कि कारपेंटर जो हमको चाहिए इस वीक में 27 किस एक्टिविटी पे कितने लगे हुए. सो इन दिस वे वी कैन जनरेट द टू डू लिस्ट. आप पूरी इस साइट पे हम लोग प्रिंट निकाल के लगा देते हैं कि नेक्स्ट वीक हमको इतने इतने रिसोर्स रिक्वायर्ड होंगे साइट पे, और एक्चुअल में कितने कर रहे हैं, ताकि हमारा पूरी मॉनिटरिंग भी बहुत ही क्लोजली आप आपके प्रोजेक्ट की कर सकते हैं इस पर्टिकुलर थिंग पे. क्योंकि आप चाहे तो बिगिनिंग में आपको समझ में भी आना चाहिए, क्योंकि आप बोलेंगे अभी हमारे पास उतना एक्सपीरियंस नहीं है, बट एटलीस्ट आप जब ये सब शीट देखोगे वो आप इजीली क्लियरली फाइंड आउट कर सकते हो. क्योंकि वो हम आपको बताते हैं, हम आपको ट्रेन करते हैं जब प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पढ़ाते हैं कि किस तरह से आप जब लगाओगे तो ये रिपोर्ट, क्योंकि इवन आपके मैनेजर्स को भी इस तरह की रिपोर्ट निकालनी नहीं आती है आज के टाइम पे, क्योंकि अभी हम लोग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पे काम स्टिल चल ही रहा है. तो एटलीस्ट आप उनको हेल्प करोगे, और ये आपके लिए इतनी टेस्टेड स्किल है कि जिसके बेसिस पे एनीबडी कैन रिक्रूट यू इजीली. आपके सीवी का सबसे प्लस पॉइंट है इफ यू नो कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट, बिकॉज दिस इज अ, ये कह सकते हैं कि एक सार है किसी भी प्रोजेक्ट, क्योंकि दिस इज द, यू कैन से इट इज अ काइंड ऑफ टूल जो आपको गाइड करेगा कि कौन सा चीज आपको कब कहाँ यूज करनी है. क्योंकि आपको पता है जो डिजाइनिंग वर्क है वो भी आपके प्रोजेक्ट का ही स्कोप है. तो ये आपके रिसोर्सेज रिक्वायरमेंट आ गए. देन वी हैव टॉक अबाउट द कैश फ्लो, कि हमारा जो भी प्रोजेक्ट का बजट है वो हम किस तरह से खर्च कर रहे हैं. सो वील सी हमारे प्रोजेक्ट का, क्योंकि हमने खाली रिसोर्स लगाए हैं, अब अपने आप सारी चीजें आपकी ये बन जाएंगी. आपको बनाना नहीं पड़ता है, सिंपली आपको व्यू करना है एक बार डेटा फीड करने के बाद. आपके ये पूरे प्रोजेक्ट का कैश फ्लो आ जाएगा. कैश फ्लो मोस्टली हम लोग मंथ वाइज देखते हैं, ये अभी वीक वाइज हमारा दिख रहा है कि हमारा जो प्रोजेक्ट में स्पेंडिंग है वो किस तरह से हो रही है. वीक वाइज, ये सॉरी मंथ वाइज, किस मंथ में हम कितना स्पेंड कर रहे हैं, और उसी को हम हमारे मेजर हेड्स पे भी कर सकते हैं कि आपका प्रीकास्टिंग पे कितना हो रहा है,
अलग अलग हेड्स पे हमारा कितना खर्च हो रहा है वो आप पूरा इस पे निकाल सकते हैं, जिस लेवल पे आपको चाहिए। टोटल हम जुलाई में इतना खर्च कर रहे हैं और कहाँ पे खर्च कर रहे हैं वो आप पूरा ब्रेक पे देख सकते हैं। इसका पूरा प्रिंट हमारा कैश फ्लो का हमको मालूम पड़ जाएगा कि हमारा किस तरह की, क्योंकि वी हैव टू बी प्रोवाइडेड विद डिस्पर्स ऑफ फंड इन अगस्त। अगस्त के पहले ही आपके पास इतना फंड होना चाहिए तभी आप प्रोजेक्ट की एक्टिविटीज को टाइम पे कंप्लीट कर पाएंगे। तो जो हमारे प्रोजेक्ट हम ये अजम्पशंस रखते हैं कि दिस प्लान हैज बीन डेवलप्ड ऑन कंडीशन दैट वी विल बी प्रोवाइडेड विद दिस मच ऑफ फंड एंड रिसोर्सेज, अवेलेबिलिटी में हमारा कोई डिले नहीं होगा। सिमिलरली आपकी मोस्टली आप देख रहे हैं कई बार रिसोर्सेज बोलते हैं वी आर ओवर बर्डन, आप हर रिसोर्स का पूरा ग्राफ देख सकते हैं किस तरह से यूटिलाइजेशन हमारे इस हिस्टोग्राम, ये हमारा वीक वाइज आ रहा है, डे वाइज भी देख सकते हो, क्यूमुलेटिव भी देख सकते हो कि लिमिट हमारे पास कितनी है फिटर की। हमारे पास 85 फिटर्स अवेलेबल है, हम यूज खाली 31 कर रहे हैं, ये सारे अभी फ्री बैठे हैं। तो हम कब कितनी लेबर कॉल करनी है आपको मालूम होना चाहिए कि हमको पता है नेक्स्ट वीक में हमको इतने हेल्पर, इतने लेबर, इतने मशीन चाहिए होंगे, अकॉर्डिंगली हम अवेलेबल रखते हैं हमारा पैसा, रिसोर्सेज हम लोग ऑप्टिमम यूज कर पाए उन सब चीजों के लिए, रिसोर्स प्लानिंग के लिए, बजट की प्लानिंग के लिए। उत्कर्ष, उत्कर्ष म्यूट योर वीडियो ऑडियो। उत्कर्ष क्या बोल रही, समझ में नहीं आ रहा। म्यूट योर ऑडियो। Mostly we know that CPM and PERT में difference आपको पता होगा, because critical construction project में we know the activities, there are the activities which we are doing, right? And PERT में what we use, PERT में we use the events. So when we talk about the 3-point estimate of that optimization, and then we take out the average. So that is what in PERT we call. So PERT is in Primavera PERT chart, we call it as a Primavera evaluation review technique charts. So यहाँ पे जैसे ये भी हम जो देख रहे हैं ये हमारे Primavera के charts हैं, जो आपके यहाँ पे पूरा schedule network diagram हमको मालूम पड़ जाता है कौन सी activity हमारी किस पे dependent है, वो आप यहाँ पे पूरा PERT chart पे देख सकते हैं, relationship diagram. यहाँ पे ये पूरी के बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, ये मैं आपको एक छोटे प्रोजेक्ट का दिखाती हूँ। सो यू कैन सी द PERT चार्ट लाइक दिस, जो रिलेशनशिप हमारी एक्टिविटीज की है, किस तरह से हमारा नेटवर्क फ्लो जा रहा है, कौन सी एक्टिविटी किस पे डिपेंडेंट है, लाइक दिस। सो वी कैन व्यू एक इंडिविजुअली भी प्रोजेक्ट का आप देख सकते हो, सुपर स्ट्रक्चर में हमारी लिंकिंग किस तरह से जा रही है, और ये पूरे प्रोजेक्ट, ये भी एक रियल टाइम प्रोजेक्ट है, बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन क्या क्या हमारे इसमें वर्क रहेंगे, एक्सकवेशन, सब स्ट्रक्चर, सुपर स्ट्रक्चर, ब्लॉक वर्क, फिनिशिंग, उसमें क्या क्या एक्टिविटीज आप कर रहे हो, वो पूरी चीजें, और उस पर भी हमारी पूरी कैश फ्लो कॉस्ट सब आप इस पर भी निकाल सकते हैं। सेम चीजें, रिसोर्सेज कहाँ कितने यूज हो रहे हैं, ऑल दोज थिंग्स यू कैन डू विद द हेल्प ऑफ दिस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर। इसमें इवन जैसे मैंने आपसे बात की थी, सारी चीजें जो होती है प्रोजेक्ट की, आपकी कम्युनिकेशन, कोलैबोरेशन, सब कुछ इंकॉर्पोरेट हो जाती है। मल्टीपल रिपोर्ट्स आप इसमें देख सकते हैं, बहुत तरह की रिपोर्ट्स हैं। इसके अलावा वी कैन डेवलप अवर ओन रिपोर्ट्स ऑल्सो, शेड्यूल कंपेरिजन, बेसलाइन से एक्चुअल रिस्क, प्रोजेक्ट में क्या क्या है, हमारी स्टेटस क्या क्या है प्रोजेक्ट का, स्टेटस रिपोर्ट, परफॉर्मेंस रिपोर्ट, वेरियस टाइप्स ऑफ रिपोर्ट्स। तो इसमें स्टैंडर्ड रिपोर्ट्स अवेलेबल है, प्लस वी कैन ऑलवेज क्रिएट अवर ओन रिपोर्ट व्हिच आर रिक्वायर्ड फॉर द प्रोजेक्ट। आपके प्रोजेक्ट में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, क्या क्या इश्यूज आ रहे हैं, सारा कुछ एक सेंट्रलाइज्ड वे में, कोऑर्डिनेटेड वे में इस सॉफ्टवेयर से आप कर सकते हो। आपके प्रोजेक्ट का पूरी जो अनसर्टेनिटीज है, रिस्क रजिस्टर्स है, वो आप यहाँ पे डेवलप कर सकते हो। इवन आपके प्रोजेक्ट के जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, वो डॉक्यूमेंट्स है वो आपकी ऑटोकैड की फाइल, ड्रॉइंग फाइल्स, जॉब ड्रॉइंग्स हो, बिल फाइल हो, टेंडर फाइल हो, सब कुछ आप इसमें सेंट्रली स्टोर
कर सकते हैं। साथ ही साथ एक प्रोजेक्ट के अलावा अगर आपको पूरे इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन के जितने भी प्रोजेक्ट है उसका ओवरऑल एनालिसिस देखना है, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये इंजीनियरिंग एंड कंस्ट्रक्शन में जितने भी प्रोजेक्ट है हमारे उन सबकी डेट आ गया, क्या बजट है, क्या एक्चुअल कॉस्ट है, कितना उनकी हमारी पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ रही है, किस प्रोजेक्ट पे कितना कॉस्ट वेरिएंस आया है। तो जैसे आप ब्रैकेट देख रहे हैं यहाँ पे, ब्रैकेट मींस नेगेटिव, नेगेटिव वेरिएंस मींस आपका यहाँ पे 137.497 रुपीज ज्यादा खर्च हुए हैं। यहाँ पे हमारा 6.10 पॉजिटिव, हमने कम खर्च किया है हमारे प्लान से, क्योंकि हम लोग ओवरऑल भी मॉनिटरिंग कर प्रोजेक्ट की, तो आप कर ही सकते हो, ये आपके इंडिविजुअल प्रोजेक्ट की आगे जो हमारा सिटी ऑफिस में आप किस में कितना खर्च कर, तो आपके लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पे जो भी इन्वेस्टमेंट है राइट फ्रॉम प्रोजेक्ट इनिशिएशन आपके ऑडियो प्लीज म्यूटेड प्रोजेक्ट की भी आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है, आपको बजट कहाँ से मिल रहा है, कौन फंड्स प्रोवाइड कर रहा है, क्या प्रोजेक्ट में हमारे इश्यूज होंगे, बजट हमारा कैसे कैसे सैंक्शन हो रहा है, सारी चीजें आप इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। जो भी प्रोजेक्ट के फंड्स, प्रोजेक्ट के रिसोर्सेस, प्रोजेक्ट की कॉस्ट, प्रोजेक्ट के स्कोप, एवरीथिंग वी कैन डू, एंड जितनी भी प्रोजेक्ट में हमारी कम्युनिकेशन हो रही है रिसोर्स के साथ, टीम के साथ, वो सब आप इसमें रिकॉर्ड करके रख सकते हैं। तो बिकॉज प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए की इम्पोर्टेंट फीचर्स होते हैं कि आपको आपके जितने भी प्रैक्टिसेस, जितने भी हमारे जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पे जैसे टाइम, कॉस्ट, कम्युनिकेशन, प्रोक्योरमेंट, रिसोर्स, ये सब आपको मॉनिटर करना है, वो सब आप इसको कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी किसी को मैम प्लीज आप ही म्यूट कर दीजिए इन लोगों को। यू कैन यूज चैट बॉक्स। रंजीता मैम प्लीज आप जिनका भी स्पीकर ऑन हो आप देख के प्लीज म्यूट कर दीजिए। मैं म्यूट करते जा रही हूँ, मैं इसलिए म्यूट ऑल। अच्छा नाउ दैट इज व्हाई आई एम नॉट कीपिंग दैट ऑप्शन दैट दे कैन नॉट अनम्यूट ऑन देम। ओके नाउ सी बेसिकली वी आर ऑफरिंग द इंटर्नशिप, okay, where you will be getting dual certification, one from CAT Center, second one from Designer's Choice, a consulting firm. So, hum log ka ye offer hai, 2D drafting course hai, AutoCAD, only at rupees 2000 discounted price, building information modeling at 4000 rupees, structure analysis at 4000 rupees, and project management at 4000 rupees. We'll be sharing the e-book, aur jo bhi 24 ghante mein registration karata hai, उसको बिल्डिंग एस्टिमेशन का कोर्स फ्री मिलेगा।